ये शाहिद भाई बारिश में आ रहे हैं जी, मेहनत करके पानी गड़ा गुड़ा है। पानी में आ गए जी माशाल्लाह। मेहनत जो है ना, मेहनत तो पानी में भी करनी चाहिए। कैसे पहुंच जाए माशाल्लाह। मार्केट का हाल है। बड़ी बात है कि बंदा पहुंच जाए हमारा। कैसा लगा बारिश में आगे? अच्छे ही लग रहे काम सही कर रहे हो ना, मेहनत कर रहे हैं। देखिए हैं यार, आपके 100 पैकेट